थोड़ा सेट लोगे ना इधर चला जाएगा। बॉडी लूज रखो। ट्रीटमेंट को क्या बोलते हैं? इस ट्रीटमेंट को लूज बॉडी ढीली रखो। साइड से ले लेना। शरीर पर कपड़ा सही दे देना। एक दो तीन एक दो तीन एक दो तीन बस। सिस्टर मिलकर भाग करो टेली थी यहाँ का लोग बराबर आपको पता चला ना अभी आज अच्छा लगता है आप हाँ ठीक है अच्छे हुए और दूर जा रहे हैं 3 सिस्टर टाइट लूज बस उधर से बोल रहा है लेकिन बोल नहीं रहा है। अभी बताइएगा आपको जीरे का पानी कितना शुरू कीजिए 6-7 मिनट। आप सोचो आप करना शुरू कर दीजिए सीधा सिस्टम पिया जीरे का पानी नहीं किया कभी। सुबह सुबह जीरे का पानी गर्म पानी के साथ रात को भिजोगे तो सुबह करो ना रोज रखो सही को ना रोज रखो तो आपको कोई पता नहीं पड़ेगा। मेरे बड़े रात में लगा हुआ इसलिए ये किनारे आप जो देखो किधर रखो आपको मालूम नहीं पड़ेगा खुद भी। मेरे को चाहते लगा दो वो ये ना रोज रखो आपको मतलब नॉर्मल लगेगा। अभी ऐसा लिखा ना एकदम रिलैक्स बस रिलैक्स बस एकदम रिलैक्स बॉडी नो बड़ा को है ना बॉडी नो बड़ा से आपको वजन आपके एक्सरसाइज दी नजर नहीं आ रहा 155 मतलब 170 किलो भेजना 80 के लेके डबल हो जाता है चलिए चलिए आराम करो